प्लम्बर का काम सिर्फ पाइप ठीक करना नहीं होता, बल्कि पूरे घर के वाटर सिस्टम को संभालना होता है। जब एक नया घर बनता है तो सबसे पहले प्लम्बर डिसाइड करता है कि पानी की लाइन कहाँ से जाएगी, कौन सी पाइप यूज होगी और इसकी फिटिंग कैसी होगी। बाथरूम हो, किचन हो या वाटर टैंक, हर जगह उनका काम होता है। ये लोग पाइप का साइज, प्रेशर और डायरेक्शन सब कैलकुलेट करके काम करते हैं, ताकि पानी बिल्कुल स्मूथली आए और कोई भी लीकेज ना हो। कहीं ड्रेन ब्लॉक हो गया हो या फिर नल से पानी गिर रहा हो तो सबसे पहले इनकी स्किल्स काम आती है। हमारी डेली लाइफ का इम्पोर्टेंट हिस्सा है प्लम्बर। अगर पानी रुक जाए तो सारा काम रुक जाता है। प्लम्बर का काम सिर्फ पाइप ठीक